चलो आए ट्रैक्टर घुमाते हैं हम। ट्रैक्टर देखो कितना अच्छा लग रहा है जॉन डियर। देखो उसमें टायर टूट गए हैं, कितने अच्छे लगते हैं। ये देखो स्पोर्ट का इंजन भी देखना, देखो कितने अच्छे लगते हैं। ये देखो देखना स्टार्ट करेंगे हम। ये देखो कितना अच्छा लगता है। हमारा स्टार्ट तो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर जरूर करना। बताना तो हमारे सामने जो घर है हमारा, स्टार्ट देखो कितने अच्छे लगते हैं। ऐसे ही स्टार्ट करेंगे हम, फिर से उठाएंगे इसको। वो देखो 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 हमारे स्टार्टर कैसे लगे आपको। नीचे कमेंट में ज़रूर बताना, हम इधर ही चला रखेंगे इसको ऐसे ही। देखते हैं कितना टाइम रुकेगा इधर ही।